क्या तुमने कभी सोचा अगर गणेश जी रो पड़े तो क्या होगा? हाँ, इस दिवाली वो सच में रोए थे। दिवाली की रात थी। गणेश जी बोले, शिव बाबा, इस बार मैं खुद सबके घर खुशियां भेजूंगा। शिव जी ने हंसकर कहा, ठीक है बेटा, ये रहे तेरे पटाखे। पूरा कैलाश रंगों से जगमगा उठा। तभी एक भयानक राक्षस गरजा, मैं ये रोशनी मिटा दूंगा। उसने सारे पटाखे तोड़ डाले। धमाका, अंधेरा। गणेश जी चुप हो गए। बोले, शायद किसी ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, इसलिए मेरी खुशी बुझ गई। तभी भक्तों की आवाज आई, गणेश जी, हम सब सब्सक्राइब करेंगे, आपकी मुस्कान फिर लौट आएगी।